آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون صدق الله مولانا العظيم اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ہم سب کو قرآن پاک کی فہم عطا فرمائے۔ حامیم سات سورتوں کے شروع میں ہے اور یہ اس کی دوسری سورت ہے، اور میں نے عرض کیا کہ حامیم میں کیا ہوتا ہے، ان تمام سورتوں میں اللہ تعالیٰ کی توحید کا بہت واضح بیان ہے، بہت دلائل کے ساتھ ثابت کیا جاتا ہے۔ پروردگار اکیلا ہے، اکیلا عبادت کے لائق ہے، جیسا کہ ہم اس سے پہلے سورت میں پڑھائے ہیں۔ اس سورت میں دو باتیں مزید ہیں اس مضمون کے علاوہ، اللہ تعالیٰ کی توحید کا بیان ہے، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بیان ہے، قرآن پاک کی صداقت کا بیان ہے۔ اور یہ صداقت کا بیان کہاں سے آیا کہ جو آدمی اللہ کو مان جائے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مان جائے، تو اس کو صرف خود ماننا کافی نہیں بلکہ اس کو اس کا پیغام دوسروں تک پہنچانا ہے، اس کو اس کی دعوت دینی ہے دوسروں کو، اور اس کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا ہے، اس کے لیے محنت کرنا ہے۔ تو اس دعوت کے لیے بنیادی محور کیا ہے جس کے اوپر وہ گرد، جس کے گرد گھومے گی دعوت، کس چیز کی دعوت دیں گے؟ فرمایا وہ قرآن پاک کی دعوت ہوگی۔ قرآن پاک کا پانچ، اس سورت میں پانچ رکوع، ہر رکوع میں قرآن پاک کا بیان، اور یہ بیان خاص طور سے اس سورت میں ہے کہ قرآن پاک اللہ نے بنایا ہی ایسا ہے، قیامت تک نہ اس کے الفاظ کوئی بدل سکے گا نہ اس کے معانی بدل سکے گا۔ کوشش کریں گے لوگ، لیکن قرآن پاک کے اندر ایسی طاقت ہے کہ ان کے وہ باتیں، ان کے وہ معانی، ان کی وہ تفسیریں چل نہیں سکیں گی، اور اللہ ہر دور میں ایسے لوگوں کو پیدا کرتا رہے گا کہ جو ان کی ملاوٹ کو الگ کریں گے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہ بیان ہے اس میں، اور یہ بیان بھی ہے کہ جب تم اس دین کی دعوت دو گے تو پھر کیا ہوگا، نافرمان بھڑکیں گے، کافر بھڑکیں گے، مشرک بھڑکیں گے، تو ان کی سب سے بڑی کوشش کیا ہوگی؟ کہا ان کی سب سے بڑی کوشش وہی ہوگی جو اس زمانے میں تھی، قیامت تک وہی رہے گی، آج بھی وہی ہے اور بڑی کارگر بھی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن، نافرمان لوگوں کو اس کے لیے تیار کریں گے کہ تم اس قرآن کو نہ سنو، جو کچھ سنو بڑی اچھی بات ہے، قصے سنو، کہانیاں سنو، اپنے طور پر کوئی عبادت وباد کرتا ہے، کوئی آدمی کہتا ہے جی میں توحید پر چلنا چاہتا ہوں، چلتا رہے، مگر قرآن جب لوگ سنائیں تم کو قرآن نہ سنو، اس لیے کہ قرآن سنو گے تو تمہارے شرک کی دھجیاں اڑا دے گا، وہ تمہارے فرسودہ خیالات چلنے نہیں دے گا۔ تو مشرکوں کی یہ دعوت رہے گی کہ قرآن مت سنو، اور ایمان والے کی یہ ذمہ داری ہوگی کہ وہ قرآن سب کو سنائے۔ بہت زبردست مضمون اس سورت کا، اور زور بیان کتنا ہے وہ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے لیے مکہ کے مشرکین جب ہر پہلو سے ناکام ہو گئے، تقریباً پانچ یا چھ سال گزرے ہیں تب یہ سورت نازل ہوئی ہے، اور اکثر نے کہا کہ جب حضرت حمزہ ایمان لائے ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لانے والے تھے یا بس لا چکے تھے، انہی دنوں میں یہ سورت نازل ہوئی ہے۔
ये कौन सा दौर था? ये वो दौर था जब मक्का के मुशरिकीन ने पहले मरहले में क्या किया कि लोगों को इनके ख़िलाफ़ भड़काएंगे, ये खुद ही चुप हो जाएंगे, बात चली नहीं। फिर कहा कि अबू तालिब को इनके ख़िलाफ़ करेंगे, वो हुए नहीं। फिर उन्होंने एक फ़ैसला किया कि जो इनके कमज़ोर लोग हैं उनको जहाँ मिले वहीं मारो, जहाँ मिले वहीं मारो कमज़ोरों को। जब कमज़ोरों की चीखों पुकार लगेगी, दूसरे लोग डर जाएंगे, तो जो बड़े लोग हैं जिनके ऊपर ऐरे गैरे हाथ नहीं डाल सकते, उनको क्या करें? कहा उनको उनके ख़ानदान के हवाले कर दो, उनके ख़ानदान वाले ख़ुद उनसे निमटेंगे। चुनाचे बड़े लोगों में से हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु, लेकिन उनको भी इतना सताया गया, इतना परेशान किया गया कि हिजरत तक करने पर मजबूर हुए। किसने परेशान किया? अपने ख़ानदान के लोगों ने। उस वक्त में उन्होंने कहा यारे तो बात बनी नहीं रही है, कोई हल निकालो इस मसले का। तो सारी काबीना बैठी, मैंने सिराजम मुनीरा में तफसील से इसका तज़किरा किया है, ये अलग अलग दौर मैंने बताने की कोशिश की है। तो सारी काबीना बैठी, उन्होंने कहा कोई हल निकालो इसका। तो कहा क्या हल निकाला कि इनको कुछ ले दे के ऊपर तैयार करो, इनको तैयार करो कि कुछ सौदाबाजी हो जाए, इस तरह नहीं काम चलता है। और उसके लिए उन्होंने अपने में से तैयार किया था उतबा को, मैं बता चुका हूँ उतबा, उसको तैयार किया। और उसने, वो कौन था? एक तो जहाँ दीदा इंसान था, कैसर और किसरा और नजाशी के दरबार में हाजिरी दे चुका था, बादशाहों के साथ बैठ चुका था, दूसरे नंबर पर खुद शायर था, शायरी ज़बरदस्त जानता था, तीसरे नंबर पर जादूगरी और ज्योतिषी और ये कहानत का इल्म भी उसको काफ़ी आता था, इन तमाम बातों से वाकिफ था, और चौथे नंबर पर उसके अंदर दूसरे को मनवाने की ताकत थी, जिसको आसान लफ्ज़ों में आप कहेंगे मोटिवेशन पावर, किस तरह किसी को कायल किया जा सकता है अपनी बात के लिए। तो अबू जहल ने बात छेड़ी, उसने कहा ये काम कौन कर सकता है? तो सब ने कहा उतबा कर सकता है। उसको आपके पास भेजा, और मैंने ये बात पीछे बता दी कि उसने आपको कितनी चीज़ों की लालच दी थी? पांच चीज़ों की लालच दी। उसने पहले कहा कि आप दौलत ले लीजिए जितनी दौलत चाहें, फिर कहा कि हम आपको मक्का का बादशाह बना देंगे, फिर उसने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके से नौज़ बिल्ला किसी हसीन और मालदार औरत से शादी करना चाहते हैं, जहाँ चाहेंगे हम आपकी शादी कराएँगे। चौथे नंबर पर उसने कहा अगर ये बातें नहीं हैं तो फिर आपका नौज़ बिल्ला दिमागी खलल हो गया है। और हर दौर के नबियों को यही कहा गया, जो दीन की सच्ची बात कहेगा उसको लोग यही कहेंगे पागल हो गया है, कहा आपको दिमागी खलल है तो हम आपका इलाज कराएंगे। और चौथे नंबर पर अगर ये भी नहीं तो फिर आप पर कोई जादू हो गया है, फिर आप पर किसी जिन का असर है, तो हम किसी अच्छे माहिर आमिल को तैयार करेंगे जो इस तरह का जादू जंतर का इलाज करता है, वो आपका इलाज करेगा। आपने उसकी सारी बातें सुनी, आपने फरमाया तूने जो कहना था वो कहा? उसने कहा मैंने कहा। कुर्तुबी में ये रिवायत है तफसीर कुर्तुबी में कि आपने फरमाया अगर मैं कहूँ तो तू सुनेगा? उसने कहा आपकी भी सुनूंगा। फरमाया आप तो सुन, तो आपने फरमाया मेरी ना सुन, तू अपने रब की सुन। तो आपने सूरह हामीम अस्सजदा पढ़कर सुनानी शुरू की, और जब वो आयत आएगी मैं बताऊँगा, 13 नंबर आयत, जब आप वहाँ पहुँचे तो वह घुटनों के बल खड़ा हो गया और आपके मुंह के आगे अपने हाथ रखने लगा और बिरादरी का वास्ता देने लगा, ख़ानदान का वास्ता। आगे ना पढ़िए वरना अभी बिजलियां गिरेंगी, आसमान फटेगा, ज़मीन फटेगी, आपकी ये कौम बर्बाद हो जाएगी। वापस जाकर उसने क्या कहा, इंशाल्लाह वहाँ पहुँचेंगे फिर मैं अर्ज़ करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम तंजीलुम मिनर रहमानिर रहीम। तंजीलुन, उतारा जाना है इस कुरान का, ये कुरान उतारा हुआ है मिनर रहमान उस ज़ात की तरफ से जो बेपनाह रहम करने वाला है, अर रहीम उस ज़ात की तरफ से जो बहुत ज़्यादा मेहरबान है, बार बार रहम करने वाला है। इससे पहले दो जगह ये लफ्ज़ आ चुका, कुरान पाक उतारा हुआ है उस ज़ात की तरफ से जो गालिब है, फिर फरमाया उस ज़ात की तरफ से जो हकीम है,
इससे पिछली सूरत में फरमाया था, कुरान पाक उतारा हुआ है उस ज़ात की तरफ से जो गालिब है, और उसके साथ फरमाया था जो जानने वाला है। अब फरमाया कि कुरान उतारा किस लिए, फरमाया ये तुम्हारे रब के करम का मज़हर है, यानी वो बहुत ज़्यादा मेहरबान था, उसकी मेहरबानी का तकाजा हुआ कि तुमको कुरान पाक जैसी कोई किताब दी जाए। कैसी किताब है? किताबुन फुस्सिलत आयातुहु, ऐसी किताब है फुस्सिलत आयातुहु, इसकी आयतों को खोल खोल कर बयान किया गया है। जो पढ़ना चाहे, जो समझना चाहे, जो इस पर चलना चाहे, उसके लिए कोई दुश्वारी नहीं, उसको ये कुरान समझ में आता है। खोल खोल करके इसी आयतों को बयान किया गया है। कैसी किताब है? कुरआनन अरबियन, कुरआनन, ये ज़बर जो इसका है ना, इसके अंदर बड़ा ज़ोर पैदा हुआ। अब वो तर्जमे से हम क्या ज़ोर पैदा कर सकते हैं। ये ऐसी चीज़ है कुरआनन जो बार बार पढ़ी जाने वाली है, बार बार पढ़ी जाएगी। कुरान का माना बार बार पढ़ी जाने वाली चीज़, बहुत ज़्यादा पढ़ी जाने वाली चीज़ है। और ये कुरान ने तब कहा जब अभी पूरा नहीं उतरा था। आज कोई बताए कुरान से ज़्यादा कोई किताब पढ़ी जाती है? गैर मुस्लिमों से पूछें भाई आपके पास, कहते हैं हाँ पढ़ी है, वो बाइबल हमारे पास भी पढ़ी है। वो पढ़ी है और ये पढ़ी जा रही है। कितनी पढ़ी जा रही है खुद ही आप सोच लें। कुरआनन बार बार पढ़ी जाने वाली किताब है, अरबियन ठेठ अरबी ज़बान में है, खालिस अरबी ज़बान में है। लेकिन खालिस अरबी में क्यों है, मैंने पीछे भी बताया था, अरबी में इसलिए कि इसके पहले मुखातब अरबी थे, जिनको सबसे पहले सुनाना था वो अरबी थे। लेकिन दूसरे माना अरबी ही का दूसरा माना है साफ साफ बयान करने वाली है। क्यों? इसलिए कि अरबी में जिस तरह साफ साफ बात कही जा सकती थी, कोई दूसरी ज़बान इसकी ताकत नहीं रखती थी कि बयान कर सके। समझाने के लिए कहता हूँ, जिस तरह आज मेडिकल साइंस के मजामीन हैं तो डॉक्टरों को हम कहते हैं यार उर्दू में पढ़ाओ ना, हिंदी में पढ़ाओ ना, वो कहते हैं जी पढ़ा ही नहीं सकते हैं, इसकी सारी इस्तिलाहात अंग्रेज़ी में हैं, तो वहाँ गोरों के यहाँ से आई हम कैसे बनाएं। हालांकि रशिया वाले पढ़ा रहे हैं, चाइना वाले पढ़ा रहे हैं, तुर्की वाले पढ़ा रहे हैं, दूसरे पढ़ा रहे हैं, लेकिन बहरहाल इसमें कोई दो राय नहीं है कि चूंकि इसके मौजूद गोरे हैं तो उनकी ज़बान में जब पढ़ते हैं तो समझ में आती है, दूसरी ज़बान में पढ़ाएंगे नई बात बनेगी। कुरान पाक जो बात कहना चाहता था वो अरबी के सिवा किसी दूसरी ज़बान में कहना आसान नहीं था, लोग न समझ पाते। अरबियन ठेठ अरबी ज़बान में है, किस लिए उतरी है? लिकौमी यालमून, ऐसे लोगों के लिए जो जानते हैं, जिनके पास कुछ फहम है, जिनके पास कुछ अक्ल है, जो जानना चाहते हैं उनके लिए नाजिल हुई है। मगर जानकर जो अनजान रहे दहर में, उनसे भी बढ़कर कोई नादान रहे? जानते हैं लेकिन जानकर कहते मानेंगे नहीं, वरना इसलिए उतरी थी जो जानते हैं, जो कुछ समझ रखते हैं उनको कुरान से फ़ायदा होगा। चुनाचे जिनको बिल्कुल समझ नहीं है, सुनते ही नहीं है बेचारे, भागते हैं कुरान का नाम सुन करके। बशीरन व नज़ीरा, कैसा कुरान है ये, अभी उसी की तारीफ चल रही है। बशीरन ये खुशखबरी देने वाला है, किसकी? जो इसको मानेगा उसके लिए जन्नत की खुशखबरी, उसके लिए दुनिया में कामयाबियों की खुशखबरी, उसके लिए दुनिया में सुकून की राहत की खुशखबरी। नज़ीरन डराने वाला है, किसको डराता है? जो नहीं मानेगा उसके लिए जहन्नम है, उसको जहन्नम से डराता है, उसको कब्र के अजाब से डराता है, उसको मौत के वक्त में शक्लें बिगड़ने से डराता है, मौत के वक्त के अजाब से डराता है, और दुनिया में परेशान होने से। और मईशतन ज़न का, सूरह ताहा में गुजर चुका, जो हमको नहीं मानते हैं दुनिया में उनको सज़ा नहीं दूंगा मगर उनको टेंशन वाली ज़िंदगी दूंगा। ये आसान तर्जमा है आज की ज़बान में, मईशतन ज़न का, ऐसी ज़िंदगी दूंगा जो तंगी वाली होगी। मगर कौन सी तंगी? के रोज़ी के ढेर लगे होंगे, घर में ढेर लगा है सोना चांदी का मगर बंदा परेशान होगा, सब कुछ होगा मगर परेशान होगा। बशीरन फिर खुशखबरी देने वाला है ये कुरान, नज़ीरन डराने वाला है, मैंने कहा दुनिया में मईशतन ज़न का से डराने वाला, टेंशन वाली ज़िंदगी, और आखरत में अल्लाह के अजाब से डराने वाला है। ये कुरान अल्लाह के करम का, अल्लाह के रहमान और रहीम होने का एक नमूना था, उसका मज़हर था कि उसने क्या मेहरबानी की। मगर हाय कुरान जब मिला तो क्या हुआ? फ़अअरदा अक्सरुहुम, फ़अअरदा तो मुंह मोड़ लिया,
एराज कर लिया, दूसरी तरफ मुंह मोड़ दिया। अक्सरुहुम, इनमें से अक्सर ने, फहुम ला यस्मऊन, तो वो सुनना ही नहीं चाहते हैं, आज सुनते ही नहीं हैं। और मैं कह रहा हूँ कि ये सारे इंसानों को कहा गया, आज मिल्लत का ये हाल है। वो लोग जिनको घुटने घिस गए नमाज पढ़ते मरते, मगर कुरान नहीं सुनना चाहते। अजीब बात है भाई, क्यों नहीं सुनना चाहते हैं? अपने दिमाग में कुछ ख्यालात बनाए हुए हैं, कुरान सुनेंगे तो वो टूटेंगे, इसलिए वो चाहते सुनो ही मत, ताकि अमल ही ना करना पड़े। भाई ठीक है ठीक है, अब उनको कहो कि कुरान पाक में ऐसा है तो वो नहीं मानेंगे, इसलिए कि कुरान पाक नहीं पढ़ते हैं। फअरादा, तो मुंह मोड़ लिया। अक्सरहुम, उनमें से अक्सर ने, फहुम ला यस्मऊन, तो वो सुनते ही नहीं हैं। चुनाचे बिल्कुल ऐसा ही करते थे, कानों में कीले वो रुई ठोंस लेते थे, सुनना नहीं, कान नहीं लगाना। और क्या करते थे? दूसरों को कहते थे कान बंद करो, और क्या कहते थे आगे आ रहा है, वलगौ फीही, जब कुरान पाक पढ़ा जाए तो शोर मचाओ, किसी के कान में ना पड़े। फहुम ला यस्मऊन, ये सुनना ही नहीं चाहते हैं। और क्या कहते हैं? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि जनाब आप तो बातें बहुत सुनाते हैं, लेकिन क्या करें, हमारे दिलों के ऊपर पर्दे चढ़े हुए हैं। किसके पर्दे? कहते थे हमारे दिल में पहले से बाप दादा की हिदायत मौजूद है, जब वो हिदायत से भरे हुए हैं तो अब आपकी बात उसके अंदर कैसे घुसेगी, वो तो पर्दे में पड़े हुए हैं। वकालू, और उन्होंने कहा, कुलूबुना, हमारे दिल, फी अकिन्नतिन, पर्दे में है, मिम्मा तदउना इलैह, उस चीज की तरफ से, तदउना, आप बुलाते हो हमको, इलैह, जिसकी तरफ, जिस चीज की तरफ आप हमको बुलाते हैं, जिसकी दावत देते हैं, उसकी तरफ से हमारे दिल पर्दे में पड़े हुए हैं, हमारे दिलों पर पर्दे हैं, हमको नहीं सुनाई देती हैं आपकी बातें, हम तक पहुंचती नहीं हैं। वफी आजानिना वक्र, और हमारे कानों के अंदर वक्र है। वक्र का आसान तर्जमा करते हैं उर्दू वाले, डांट लगी हुई है, लेकिन असल मसला है वक्र का माना ना सुनने की बीमारी। हमारे कानों में वक्र लगा हुआ है, हमारे कानों में कान बोझल हैं, उर्दू वाले कहते हैं, ना सुनने की बीमारी है, हमें ऊंचा सुनाई देता, हमने सुना ही नहीं, क्या कह रहे थे आप, अल्लाहु अकबर। वफी आदानिना वक्र, और हमारे कानों में डांट है। वमिन बैनिना व बैनिका हिजाब, और हमारे बीच में और आपके बीच में पर्दे लटके हुए हैं। फामल इन्नना आमिलून, जा तू अपना काम कर, इन्नना आमिलून, हम अपना काम करेंगे, तू अपनी तौहीद को छोड़ता नहीं, हम अपनी शिर्क को भी छोड़ेंगे नहीं। फामल, तू अपना काम कर, इन्नना आमिलून, हम अपना काम करने वाले हैं। ये मक्का के मुशरिक कह रहे हैं। दोबारा इस आयत पर गौर करो कि आज के लोग भी यही नहीं सोच रहे हैं। वकालू कुलूबुना, और वो कहते हैं कुलूबुना, हमारे दिल, फी अकिन्नतिन, पर्दे में हैं, मिम्मा तदउना इलैहि, उस चीज़ की तरफ से जिसकी आप हमको दावत देते हैं। वफी आज़ानिना वक्र, और हमारे कानों के अंदर डांट है, हमको नहीं सुनाई दे रहा है। व मिन बैनिना व बैनिका हिजाब, और आपके और हमारे बीच में पर्दे हैं। फअमल, तो जा तू अपना काम कर, इन्नना आमिलून, हम अपना काम करने वाले हैं, हम नहीं छोड़ने वाले हैं। ऐसे और दुनिया भर के अंदर जितने लोग कुरान पाक को नहीं मानते, तकरीबन 999,000 में से नहीं, लाख में से कहिए 99,000, 999 ऐसे ही हैं कि जिन्होंने कुरान पाक पढ़ा नहीं है, सुना भी नहीं है, कभी देखा भी नहीं है, लेकिन कुरान को गालियां देते हैं, कहते हैं नहीं मानते हम, कुरान में ऐसा है और ऐसा है। हैं भाई, तूने पढ़ा कुरान? कहता पढ़ा नहीं जी मैंने, आय हाय। और सूरह यूनुस में है कि मुझे लोगों से ये गिला नहीं कि लोग कुरान को मानते क्यों नहीं, गिला ये है पढ़ते क्यों नहीं। हैं और फिर सूरह सबा में है, कुल इन्नमा आइज़ुकुम बिवाहिदा, आप इनसे कहिए मैं तुमसे एक आखिरी बात कहता हूँ, قوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة, उठो दो दो आदमी गौर करो, एक एक आदमी बैठ के गौर करो, तन्हाई में गौर करो, फिर कुछ सोचने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो कुरान को, और जो भी कुरान को समझने की कोशिश करेगा नतीजा क्या निकलेगा, मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना, वो इस नतीजे पर पहुंचेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीवाने नहीं हैं। ये कुरान दीवानों की बात नहीं कर रहा है, इनसे बड़ी कौन सी अक्लमंदी की बात हो सकती है।
लेकिन नहीं मानते तो उसके मुकाबले में हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया जा रहा, आप ऐलान कीजिए। क्या ऐलान कीजिए? कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम। कुल, आप फरमा दीजिए, इन्नमा, बेशक, अना बशरुन, मैं इंसान हूँ, मैं बशर हूँ, मिस्लुकुम, तुम्हारे जैसा। मतलब मैंने कब कहा कि मैं खुदा हूँ और मैं तुमको नौज़ बिल्ला अपनी खुदाई की दावत दे रहा हूँ? मैं कब कह रहा हूँ कि मैं अर्श से खुदा रहा हूँ लेकर के वही? इन्नमा अना बशरुकुम मिस्लुकुम, मैं बेशक तुम्हारे जैसा इंसान हूँ, तुम्हारे जैसा बशर हूँ, लेकिन अल्लाह ने मुझको ये पैगाम दिया है, अल्लाह ने मुझ पर वही भेजी है, अल्लाह ने मुझको अपना पैगंबर बनाया है। यूहा, वही की जाती है, इलैया, मेरी जानिब, अन्नमा इलाहुकुम इलाहुं वाहिद, अन्नमा इलाहुकुम, के तुम्हारा खुदा इलाहुं वाहिद, एक ही खुदा है। फस्तकीमू इलैह, लिहाजा तुम उसी की तरफ सीधे हो जाओ। वस्तगफिरूहु, और उसी से बख्शिश मांगो। मैं खुदाई का दावा नहीं कर रहा हूँ। तुम कहते हो तू खाता क्यों है, पीता क्यों है, बाजार क्यों जाता है, शादी क्यों होती है, बच्चे क्यों हैं? मैंने कब कहा कि मैं इंसान नहीं हूँ? मैं तो मान रहा हूँ मैं इंसान हूँ, मगर अल्लाह का मुझ पर पैगाम आ रहा है, अल्लाह ने मुझको नबी बनाया। इन्नमा, मेरी तरफ वही की जाती है, अन्नमा, इस बात की, इलाहुकुम इलाहुं वाहिद, कि तुम्हारा माबूद बिल्कुल एक ही माबूद है। फस्तकीमु इलैही, तुम उसकी तरफ सीधे हो जाओ। मतलब सब के दर को छोड़ो, एक उसके दर को पकड़ लो। वस्तगफिरूहु, और उसी से गुनाहों की बख्शिश मांगो। वबैरुल लिल मुशरिकीन, और बर्बादी और तबाही है मुशरिकीन के लिए। इस आयत पर थोड़ा सा ठहर कर गौर कीजिए, मैंने पीछे भी इसका हवाला दिया था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर सबसे पहला एतराज़ हुआ जब वो दुनिया में आए तो उनकी कौम ने नहीं माना, कहने लगे कि हम तुझे कैसे मान जाएं, जबकि तू हमारी तरह का बशर है, हमारी तरह का इंसान है, और जो हमारी तरह का इंसान हो, बशर हो, वो नबी कैसे हो सकता है? ये नहीं हम तस्लीम कर सकते। सबसे पहला एतराज़ हुआ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर। तो नूह अलैहिस्सलाम को जब कौम ने कहा तू बशर है इसलिए तू नबी नहीं हो सकता, उसके जवाब में नूह अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि मैं इंसान नहीं हूँ? देखिए कुरान पाक, फ़काल मलाउल्लदीना कफ़रु मिन क़ौमिही, ये बारहवें पारे में से सूरे हूद की आयत नंबर 27 पढ़ रहा हूँ मैं। फ़काल मलाउल्लदीना कफ़रु, कहा उन सरदारों ने जिन्होंने कुफ्र किया था उनकी कौम में से, मा नराका, हम तुझको नहीं देखते हैं, इल्ला बशरा, मगर एक बशर समझते हैं, और जब तू बशर है तो फिर तू नबी कैसे हो सकता है? लोगों का ख्याल क्या था कि जो इंसान हो, जो बशर हो, वो नबी, बोलिए ना, सो गए, नहीं हो सकता है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से उसका जवाब दिया जा रहा है। वया कौम ला असअलुकुम अलैहि माला, قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي, नूह अलैहिस्सलाम इसका इनकार नहीं करते हैं। फरमाते हैं मेरी कौम, अगर मैं अपने रब की तरफ से एक दलील पर हूँ और अल्लाह ने मेरे ऊपर वही की रहमत की बारिश की हो, फ़अम्मियत अलैकुम, और वह तुम पर पोशीदा हो गई हो, तो फिर मैं क्या उसको ज़बरदस्ती तुम्हारे सर लगा दूँगा? फिर फरमाते हैं वला अकूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाह, नूह अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, और मैं तुमसे नहीं कहता हूँ कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं। ये क्या मसला है? लोग समझते थे कि बुज़ुर्ग वो होता है जिसके पास कायनात के ख़जाने होते हैं, बस जिसके सर पर हाथ रख दिया वही कारून बन गया, जिसको बस कह दिया जाओ, जिसकी पीठ पर हाथ रख दिया वही वक्त का कारून बन गया, यानी उसके हाथ में परवरदिगार के ख़जानों की कुंजियाँ होती हैं। और उनका एतराज़ क्या था कि जो आप पर ईमान लाता है, कलिमा पढ़ता है, वो तो बेचारा भूखा मर रहा है, हम कैसे माने कि आप नबी हैं? वो जवाब देते हैं मैंने तुमसे नहीं कहा कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं, वला आलमुल गैब, और मैं खुद गैब नहीं जानता हूँ, जो बातें अल्लाह मुझको बताता है वो तुमको बताता हूँ। तीसरी बात, वला अकूलु इन्नी मलक, और मैं तुमसे नहीं कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ, मैं तो मान रहा हूँ मैं इंसान हूँ, मैंने कब कहा मैं फरिश्ता हूँ? हर नबी पर यही एतराज़ होता रहा,
ये मैंने नूह अलैहिस्सलाम का पेश किया। कुरान पाक में जिन नबियों का तज़किरा है उनमें सबसे पहले नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। नूह अलैहिस्सलाम से पहले किसी नबी का कुरान में तज़किरा नहीं है। तो नूह अलैहिस्सलाम पर यह एतराज़ हुआ तो उनके बाद सारे नबियों पर इसी तरह होता रहा। किस तरह होता रहा उसके लिए मैं एक और आयत आपको सुनाता हूँ सूरह इब्राहिम की, कि सारे नबियों को मिलकर लोगों ने क्या कहा हर दौर में, कुरान पाक ने उसका बयान किया। قالوا ان انتم, ये सूरह इब्राहिम की 13वें पारे की आयत नंबर 10 पढ़ रहा हूँ। قالوا ان انتم الا بشر مثلنا, हर दौर के नबियों को قالوا लोगों ने कहा, ان انتم ये जमा का लफ्ज़ है, तुम नहीं हो الا بشر मगर तुम बशर हो, इंसान हो, مثلنا हमारे जैसे। जब तुम हमारे जैसे इंसान हो तो हम तुम्हें कैसे नबी मान लें, जो हम जैसा इंसान होगा उसको हम नबी कैसे मानेंगे। قالت لهم رسلهم, कहा उनसे उनके रसूलों ने, इन نحن الا بشر مثلكم, बेशक हम नहीं हैं, ये 14वीं 11वीं आयत आ गई, मा نحن इन نحن हम नहीं हैं الا بشر मगर बशर हैं, इंसान हैं, مثلكم तुम्हारे जैसे। तो फिर फ़र्क क्या है, ولكن الله يمن على من يشاء, लेकिन अल्लाह जिस पर चाहता है अपने बंदों में से एहसान करता है। ये तो मैंने चंद आयतें पेश की और ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये जो आयत है, कुल आप कह दीजिए, इन्नमा बिला शुबा अना बशरुम मिसलुकुम, मैं बशर हूँ, ये कई मकाम पर है कुरान पाक में, यही नहीं है, इससे पहले सूरह कहफ की आखिरी आयत यही है। हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों पर आइए तो मैंने चंद हदीसें आपको सुनाई थी। आपके पास एक आदमी मुकदमा पेश करता है और चर्ब जबानी से बात करता है। बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है, आपने फरमाया तुम में से कोई ऐसा होता है जो अपनी बात को ज़्यादा मुदल्लल करके पेश करता है और दूसरा बेचारा उस तरह नहीं कर सकता है, तो मुमकिन है कि मैं ये गवाह भी पेश करेगा, तो मैं इसके गवाहों को देख करके इसके लिए किसी ज़मीन के टुकड़े का फैसला करूँ, लेकिन अगर हकीकत में वो ज़मीन इसकी नहीं है तो इसको जान लेना चाहिए कि मैं उसके लिए जहन्नम के एक टुकड़े का फैसला कर रहा हूँ। आपने फरमाया कि मैं ऐसा क्यों करूँगा, हालांकि आपकी अदालत से कभी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि नऊज़ बिल्ला अगर किसी ने ऐसा करवाने की कोशिश की तो एकदम अर्श हिला, वही उतर गई, और ये भी कुरान पाक में जगह जगह है, फौरन वही उतरी और वही के जरिए से बताया गया कि सच ये है झूठ ये है। मसलन सूरह निसा में है 5वें पारे में, एक आदमी मुनाफिक था, उसने चोरी की और चोरी करके उसने जो आटा लिया तो वो आटे की एक लकीर लगती हुई उसके घर तक चली गई और साथ में कुछ हथियार भी लिए थे, लेकिन रात भर आटा पकाते हो रोटियां पकाते रहे, खाते रहे, खुशी मनाते रहे, लेकिन फिर उसको महसूस हुआ कि हम तो पकड़े जाएंगे, तो उसने वहीं वो बोरी उठाई और उसकी वैसी आटे की गिरती हुई थोड़ी थोड़ी लकीर चलती गई तो एक यहूदी के पास अमानत रख दी। उसको कहा कि यार तू अपने पास रख ले कि कहीं मैं ना पकड़ा जाऊं ना, उसको ये थोड़ा कहा, उसको कहा कि ये मेरी अमानत है और किसी को बताना नहीं है ऐसा वैसा। दूसरे दिन मुकदमा पेश हुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में और इसकी तरफ चूंकि आटे का निशान जा रहा था तो सब ने इस पर शक किया, इसको पकड़ा गया तो इसकी कौम के सारे लोग आ गए और उन्होंने कहा जी अजीब बात है, बगैर सबूत के बगैर दलील के इसको ये मुरीद इल्ज़ाम बना रहे हैं, कोई इनके पास सबूत नहीं है, तहकीक करो, तलाश करो, छापे मारो, आटा कहाँ है। तो छापा मारा तो आटा तो यहूदी के घर में मिला। यहूदी ने कहा ये तो इसने मेरे पास अमानत रखा है। उसने कहा किस कौन गवाह है, किसके सामने अमानत रखा है। करीब था कि यहूदी बेचारा चोर बन जाता और ये नाम का मुसलमान और हकीकत में बदबख्त मुनाफिक ये बच जाता, लेकिन फौरन आयत नाजिल होगी कुरान पाक की जिसमें बताया गया नहीं नहीं यहूदी चोर नहीं है बल्कि ये चोर है, इसने चोरी की है, उसका नाम भी आता है, उसके कबीले का नाम भी आता है। चुनाचे उसको पकड़ा जाने वाला था मगर वो भाग गया और मक्का के काफिरों से जाकर के मिल गया। तो मैं कह रहा हूँ कि हुजूर की अदालत में ऐसा होने नहीं दिया अल्लाह ने, लेकिन आपने इस मौके पर फरमाया कि अगर मैं ऐसा फैसला कर दूँ तो मैं एक बशर हूँ, इंसान हूँ, इंसान से ऐसी खता हो सकती है, ऐसा फैसला हो सकता है, मगर उसका मतलब ये नहीं है कि वो ज़मीन का हकदार बन गया है।
यहाँ आपने अपने लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया मैं बशर हूँ, सहाबा ने आपके लिए यही लफ्ज़ इस्तेमाल किया। अम्मी आयशा से पूछा गया कि आप घर में क्या करते हैं, तो फरमाया आप ऐसे होते हैं जैसे एक इंसान हैं, घर में झाड़ू लगा देते हैं, बकरी का दूध निकाल देते हैं, कपड़े सी लेते हैं, यहाँ तक कि जूता टूट जाए उसको सही कर लेते हैं। इन्नमा हुआ बशर, वो तो एक बिल्कुल इंसान की तरह बशर की तरह घर में होते हैं। तो ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए आपके लिए। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि आज ईमान वालों में भी एक तबके का जहन बन रहा है कि ये लफ्ज़ जो है वो हुजूर के लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते। हालांकि अभी पीछे आयत गुजरी थी, मैंने कहा अल्लाह ताला ने जब सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो फरिश्तों को क्या कहा, मैं किसको पैदा कर रहा हूँ, मैं एक बशर को पैदा करने वाला हूँ और मिट्टी से पैदा करूँगा, तो जो पहला बशर हुआ तो उसकी औलाद आगे क्या होगी, इंसान ही तो होगी, बशर होगी। लेकिन ये लोगों को ताज्जुब होता क्यों है, क्योंकि उस अरबी लफ्ज़ का तर्जमा अपनी ज़बान में समझते हैं। तो अरबी में उसका बशर का माना इंसान, मगर हमारी ज़बान में उसका माना क्या होता है, सियाकार, बदकार, गुनहगार, भूल जाने वाला वगैरह वगैरह। तो लोग समझते हैं नौज़बिल्लाह ये मतलब है बशर का, जो गुनहगार हो, सियाकार हो, अल्लाह को भूलने वाला हो, उसको तो कुरान कहता है वो जानवर हैं, वो इंसान है ही नहीं, वो कहाँ इंसान है। आगे बढ़ें, मिसलुकुम तुम्हारे जैसा हूँ, इसको भी समझे, तुम्हारे जैसे का क्या मतलब है, तुम्हारे जैसे का नौज़ बिल्ला ये कोई ख्याल भी नहीं कर सकता कि जैसा इंसानों का मर्तबा है ऐसा हुजूर का मर्तबा है, ये कोई सोच सकता है। जो इमामुल अंबिया हैं, जो खुदा के बाद पूरी कायनात में सबसे बड़े बुजुर्ग हैं, तो मिसलुकुम का ये माना हो सकता है। मैंने कहा कुरान पाक से मालूम होता है सिर्फ चार बातें हैं जिसमें कहा कि आप इंसानों की तरह हैं, चार बातें क्या, इंसान शादियां करते हैं तो बयान किया यही 13वें पारे में सूरह इब्राहिम की आखिरी, नहीं सूरह रात की आखिरी रुकू की आयत है कि आप भी शादी करते हैं आपकी भी औलाद है, एक बात होगी शादी करना और औलाद का होना। दूसरा 19वें पारा रात ही आपने सुना है तो नहीं 18वां पारा उसके आखिरी रुकू की आयत है, मक्का के काफिर हुजूर से कह रहे थे माली हाजर रसूल, अरे ये कैसे हो सकता है रसूल, या कुल ताम, ये खाना खाता है और पानी पीता है। तो आपने फरमाया मैंने कब कहा कि मैं पानी न पीने वाला और खाना न खाने वाला बशर हूँ, मैं बशर हूँ, बशर खाना खाता है, बशर पानी पीता है। और 17वें पारे में आया हमने किसी ऐसी इंसान को नहीं बनाया कि जो ना खाना खाता हो ना पानी पीता हो, हर एक खाना खाता है, हर एक पानी पीता है। तो दूसरी बात होगी खाना खाने की, पानी पीने की, तीन बातें होगी ये खाना और पानी। चौथी बात वयमशी फिल अस्वाक, ये भी इसी में 18वें पारे के आखिर में, और ये बाजार जाता है, कारोबार करता है, जो आदमी कारोबार करे, जो खाए पिए, जो बाजार में जाए और जो शादी करे, जिसके बच्चे हों, वो नबी थोड़ा हो सकता है, नबी कौन होता है, बुजुर्ग कौन होता है, नबी तो बड़ी बात है। मैंने पहले भी बताया था कि बुजुर्ग पूछो कौन होता है तो लोग फौरन कहेंगे बुजुर्ग वो होता है जी जो न खाता है न पीता है, हवा भी उड़ता है, दरियाओं के ऊपर मुसल्ला डाल के नमाजें पढ़ता है, खाना पीना तो बात ही नहीं, शादी ना, ब्याह नहीं, कुछ नहीं, बस जंगलों में फिरता रहता है और रहता भी नंगा है, पूरा नंगा हो तो पूरा वली, आधा नंगा हो तो आधा वली। और बिल्कुल लोगों के यही जहन है आज भी, आप तजर्बा करके देख लीजिए। मेरे और आपके आका हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बड़े वली कौन हैं, फरमाया वो ताजिर लोग हैं नबियों के साथ क़यामत के दिन उठेंगे, जो पूरा नापते हैं, पूरा तोलते हैं, झूठ नहीं बोलते हैं, धोखा नहीं देते हैं और अल्लाह के फ़राइज़ को अदा करते हैं, वो सबसे बड़े वली हैं। अब आपसे कोई पूछे इस शहर में जी सबसे बड़ा वली कौन है, तो आपने देखा एक नमाज पढ़ने वाला, रोज़ा रखने वाला, ज़कात देने वाला ताजिर है और सुन्नतों का पाबंद है, फ़राइज का पाबंद है, आपने कहा मुझे लगता है ये सबसे बड़ा वली है, तो लोग सब आप पर हंसेंगे, कहेंगे कैसा बुद्धू, कैसा बेवकूफ़ आदमी है, इस दुनियादार को कहता है ये वली है, ये तो दुनियादार है, ये कहाँ वली है। और अगर पंज पड़ी पर कहा जाए कि एक बुढ़ा बैठा हुआ है और है भी पूरा नंगा, तो देखिए फिर कैसी सारी कौम दौड़ेगी और कहेगी ये तो पक्का वली है। ये शैतान ने लोगों के दिमाग में डाला है कि इसको बुजुर्ग कहते हैं और इसको बुजुर्ग नहीं कहते हैं। उसी वजह से अंबिया पर एतराज होता था कि तुम इंसान हो, जब तुम इंसान हो तो तुम नबी नहीं हो सकते हो। और इससे थोड़ा सा आगे बढ़ जाए, आज के सबक में अकीदे की बात है, बशर होने का क्या मतलब है, यानी जिन चीजों, जो चीजें इंसानों पर आती हैं
उस तरह की चीज़ें हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी आएंगी। मसलन इंसान को पत्थर लगे तो चोट आएगी, और इंसान को डंडा पड़े तो उसका उसकी चोट लगेगी। हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उतबा बिन अबी वक्कास ने आपके ऊपर पत्थर मारा दूर से ग़ज़वाए उहद में, तो क्या हुआ, आपकी लोहे की टोपी पर पड़ा वो पत्थर, उसकी वजह से लोहे की टोपी टूटी और उसके अंदर दो कुंदे थे, वो आपके रुखसार मुबारक में घड़ गए। बुखारी में हदीस मौजूद है और बार बार बुखारी ने इस हदीस को लाया है। फिर क्या हुआ, हज़रत अली और हज़रत फातिमा दौड़े आपका खून बंद करने के लिए, तो हज़रत अली ढाल के अंदर पानी लेकर आए और हज़रत फातिमा उस पानी को डाल करके धोने लगी, लेकिन जब धोती हैं तो खून और बढ़ता है। तो उसके लिए आपने क्या किया, हज़रत फातिमा के जहन में आया तो उन्होंने फ़ौरन एक चटाई को जलाया, चटाई समझते ना, जिसको हम फूड़ी कहते हैं, अब यहाँ के लोग क्या समझेंगे उसको, घास की वो होती है ना, वो चटाई होती है, तो फूड़ी वो जलाई और उसको जला करके उसकी राख बनाई और वो लगाई तो खून बंद हो गया। पत्थर मारा आपको चोट आई, ये मतलब है बशर होने का, इससे ज्यादा नौज बिल्ला मर्तबा एक जैसा हो सकता है। खाकम बदेन, आपके मुबारक रुखसार खुशबू आती है जिस पत्थर पर आपका खून गिरा था, अब तक उससे उसी तरह खुशबू आती है और आज भी उसके गवाह मौजूद हैं, आज भी ऐसी खुशबू आती है जो दुनिया में खुशबू नहीं है। ये आपकी रिसालत है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान हैं। और क्या होता है, आपका घोड़ा आपको लेकर के दौड़ता है और भिदक जाता है और अचानक एक दरख्त के साथ से गुजरता है जिसकी वजह से आपकी टांग मुबारक छिल जाती है, आपके घुटने में मोच आती है। 30 दिन तक बुखारी की रिवायत है, आप अपने हज़रत आयशा सिद्दीका के कमरे के ऊपर एक कमरा है, दूसरा कमरा, उसमें आप आराम फरमाते रहे और इस बीच में आपने वही नमाज पढ़ी, सहाबा नीचे अलग जमात कर रहे थे, आपके घुटने में इतनी तकलीफ थी नीचे नहीं उतर पा रहे थे, मालूम हुआ कि आपको चोट लगी। ये मतलब है इंसान होने का। और इंसान होने का क्या मतलब है, खैबर की जंग से वापस आ रहे थे, हज़रत सफ़िया से आपका निकाह हुआ, बुखारी में हदीस मौजूद है, एक मकाम पर पहुँचे, सहबा नाम का मकाम है, उससे आगे वहाँ आपने तो रुख्सती की उनके साथ, उसके बाद आगे चल रहे थे, उनको अपने ऊँट के पीछे बिठा रखा था पर्दे से, वो डोली सी बंदी थी उसमें वो पर्दे में बैठी थी, अचानक ऊँट बिदका और हज़रत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत सफ़िया दोनों गिरे ऊँट से। अब कोई कहे जी इतना बड़ा बुजुर्ग और गाड़ी से कैसे गिर गया, एक्सीडेंट हो गए, भाई बुजुर्ग है, इंसान है ना, इंसान को जिस तरह दूसरे लोगों को बीमारी लगती है, गाड़ियों से गिरते हैं, एक्सीडेंट होते हैं, जख्म आते हैं, इस तरह आएंगे। यही बताना है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वाक़े से भी अल्लाह को, कि देखो मेरे हबीब भी गिर सकते हैं, अल्लाह के हबीब हैं, गिरे हैं, मगर इस मौके पर आपको चोट नहीं लगी। हज़रत अबू तलहा दौड़े आए हाय, उन्होंने क्या कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, असाबक शय, आपको कोई तकलीफ तो नहीं पहुंची, आपने फरमाया नहीं नहीं मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुंची, अलबत्ता तुम औरत को देखो उसका क्या हाल है। तो हज़रत अबू तलहा फरमाते हैं, मैंने पहले तो आपके कपड़े सीधे किए आपके ऊपर, उसके बाद मैंने दूसरी तरह हज़रत सफ़िया को देखा, उनके चेहरे से कपड़ा हट गया था, मैंने उनके चेहरे पर कपड़ा डाला। ये मतलब है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंसान होने का, कि तकलीफ पहुँच सकती है आपको भी, बुखार आया आपको, आपने दुनिया से पर्दा फरमाया, जहाँ तक आपका मर्तबा है, आपकी शान है, मैंने कहा ये इजहार हो रहा ना कि जख्मी सब होते हैं लेकिन खूनों से बदबू आती है, और 1450 साल गुजर गए उस पत्थर से भी खुशबू आती है। अल्लाह अकबर। قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد। और मैंने ये बात क्यों जोर देकर कही, बात कहता हूँ, अकीदे की बात है। आज से 1200 साल पहले के आलिम हैं शेख वलीउद्दीन इराकी, बहुत पुराने, देख लो 1200 साल पहले नहीं, गलत क्या, 1000 साल पहले के इब्न हजर असकलानी के उस्ताद हैं वो, अलामा वलीउद्दीन इराकी। वलीउद्दीन इराकी का फतवा हमारी तफसीर रूहुल मानी, ये अल्लामा महमूद आलूसी की रूहुल मानी है, हनफी आलिम है, ज़बरदस्त इराकी हैं, बगदादी, उनकी तफसीर है, उसमें चौथे पारे लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन की तफसीर में उन्होंने वलीउद्दीन इराकी का फतवा नकल किया कि अगर कोई ये कहे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान नहीं थे, बशर नहीं थे, तो उन्होंने कहा काफिर हो जाएगा, बीवी को तलाक हो जाएगी। पूछा क्यों, कहा इस आयत का मुनकिर है, ये आयत बार बार कुरान में आ रही है, तो वो तो इस आयत का मुनकिर हो जाएगा।
और जब आयत का मुनकिर होगा, अल्लाह कह रहा है कि आप इंसान हैं और कोई कहे नहीं है, तो आयत का मुनकिर हो गया। बाज़ लोगों ने यह तर्जमा करने की कोशिश की, आप फरमा दीजिए बेशक मैं ज़ाहिरी शक्लो सूरत में तुम्हारे जैसा इंसान हूँ। बहुत गलत तर्जमा हुआ। क्यों? पहली बात तो ये कि कुरान में ज़ाहिरी शक्लो सूरत का तो कोई लफ्ज़ नहीं है। हज़रत आपने ये तर्जमा किस लफ्ज़ का किया है? दूसरी बात, नौज़ बिल्ला, हुज़ूर ज़ाहिरी शक्लो सूरत में क्या काफिरों जैसे थे? मिसलुकुम तुम्हारे जैसा, और तुम कौन है? काफिर हैं। तो क्या नौज़ बिल्ला हुज़ूर ज़ाहिरी शक्लो सूरत में काफिरों की तरह थे? हैं? अब्दुल्ला बिन सलाम कहते हैं, बुखारी की हदीस है, मेरी पहली नज़र जब आप पर पड़ी, आपके चमकते हुए चेहरे को देखकर मैंने कहा ये झूठे का चेहरा हो ही नहीं सकता है। हुजूर का चेहरा क्या उनकी तरह है? हजरत अनस रजी अल्लाह तआला की हदीस बार बार बुखारी ने पेश की, अहसन, आप पूरी कायनात में सबसे ज्यादा खूबसूरत, अशजा, पूरी कायनात में सबसे ज्यादा बहादुर, पूरी कायनात में सबसे ज्यादा बाहिम्मत आप हैं। फरमाया अचानक मदीना के अंदर एक अजीब आवाज आई, लोग घबरा गए, तो लोग जल्दी जल्दी उठे कि हुजूर तक कोई ना पहुंच जाए, शायद बाहर से कोई हमला हो गया है। तो लोग जब तक उठ करके दौड़ते, तो लोग दौड़कर गलियों में पहुंचे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तलहा के घोड़े पर नंगी पीठ पर बैठे और उसको दौड़ा करके पूरे मदीने का चक्कर काट के वापस आ रहे थे। और आपने फरमाया मैं दूर दूर तक देख आया हूं, कोई नहीं, पता नहीं कोई बिजली गिरी है, क्या हुआ है, कैसी आवाज हुई है, कोई आवाज नहीं है, मैं देख करके आ गया हूं। आप अगर कायनात में सबसे बहादुर ना होते तो अरब के बहादुर आपको मान लेते, ईमान आप पर ले आते। खालिद इब्ने वलीद आप पर ईमान इसलिए लाए कि गजवा उहद में उसने देख लिया कि हुजूर से बढ़कर के कायनात में कोई बहादुर नहीं हो सकता है। भाई गजवा हुनैन को देखो, सामने 24,000 का लश्कर है, इधर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले हैं। और बुखारी की हदीस है, एक वक्त में आपके पास 40 लोग थे, फिर 12 लोग थे, और लास्ट में सिर्फ आपके साथ हजरत अब्बास और हजरत अबू सुफियान दो बंदे रह गए थे। लेकिन उस वक्त में आपने क्या किया जब दो इंसान आपके साथ हैं? फरमाया इतना बड़ा लश्कर था, अरब के लोग इस तरह जब दुश्मन के बीच में घिर जाते थे तो सबसे पहले नीचे उतर करके अपनी सवारी की टांग काटते थे। फरमाया आपने टांग नहीं काटी, आप सफेद खच्चर से नीचे आपने छलांग लगाई और आपने तलवार घुमाई और फरमाया मैं तुम 24,000 का अकेला मुकाबला करूंगा, उतरो मेरे लिए मैदान में। आपने फरमाया अन नबी ला कजिब अन अबनु अब्दुल मुत्तलिब, तो क्या जाहिरी शक्ल व सूरत में हुजूर काफरों के जैसे? ये बड़ा गंदा तर्जमा जिसने भी किया। कुल इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम, आप फरमा दीजिए बेशक मैं तुम्हारे इंसान हूँ, मिसलुकुम तुम्हारे जैसा। और मैंने कहा तुम्हारे जैसे में सिर्फ चार बातें, खाने पीने में, ब्याह शादी करने में, और बात मैंने क्या कही, कारोबार करने में और बाजार जाने में तुम्हारे जैसा हूं। या फिर हदीस से साबित हुआ कि जिस तरह तुमको भूख लगती है मुझे भी लगती है, तुमको चोट लगती है मुझे भी लगती है, तुम सवारी से गिर सकते हो मैं भी गिर सकता हूं। और ये अल्लाह दिखाता है किस लिए? ताकि कोई ये ना कहे यार इतना बड़ा बुजुर्ग और उसको भी देखो खांसी लगी हुई। अरे बाबा, बुजुर्ग को खांसी नहीं लगेगी? क्या वो इंसान नहीं है? वो भी इंसान है, जिस तरह सबको बीमारियां उसको भी बीमारी लगेगी। ये कौन सी नई बात है? आप घोड़े से, आप ऊंट से नीचे गिर रहे, हजरत सफिया साथ में वो गिर गईं। यूहा इलैया, मेरी तरफ वही की जाती है, अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, कि तुम्हारा खुदा एक खुदा है, फस्तकीमु इलैह, तो तुम उसी की तरफ सीधे हो जाओ, वस्तगफिरू, और उसी से बख्शिश मांगो, वबैरुल लिल मुशरिकीन, और बर्बादी है, तबाही है शिर्क करने वालों के लिए। मगर कौन है मुशरिक? الذين لا يؤتون الزكاه, जो जक़ात नहीं देते हैं वो है मुशरिक। ये बड़ा अहम मसला। जक़ात तो मुसलमानों पर फर्ज है और कुरान मक्का के काफिरों को कहता है वैलुन, इनके लिए बर्बादी है, ये जक़ात नहीं देते हैं। हालांकि अगर आप ये कहें कि जक़ात का मतलब है खैरात करना, तो खैरात करने में तो वो कमाल मकाम रखते थे। अबू जहल से पूछा ना, इनके रसूल होने में तुझे क्या शक है? कहा शक वक कुछ नहीं, मगर चक्कर ये है कि ये हाजियों को पानी पिलाते थे, हमने भी पिलाया, इनके खानदान ने हाजियों को खाना खिलाना शुरू किया, हमने भी खिलाया। अब बनी हाशिम कहते हैं कि हमारे बीच में एक नबी है, हम कहां से नबी लाएं? अगर हम इनके नबी को मान लेंगे तो नीचे नहीं लग जाएंगे क्या इनके? तो ये तो उनके खैरात करना, खाना खिलाना तो उनका काम था। अक्सर ने इशारा किया, इस बात की तरफ इशारा है कि मक्का के काफिर उन मजलूमों पर खर्च नहीं करते थे जो ईमान लाए थे, उनकी तरफ इशारा किया, ये जकात नहीं देते हैं।
तो ज़कात तो फ़र्ज़ ही मदीना में हुई है, मदीना में फ़र्ज़ हुई है ज़कात एक ख़ास निसाब के साथ। वो जुमे के दिन आपको सुनाया था, जिसने सुना होगा सुन लिया होगा, वरना ज़कात मक्का में भी फ़र्ज थी मगर मुतायन नहीं था। वहाँ ये था कि खैरात करो, करते रहो करते रहो करते रहो। मालूम हुआ ज़कात न देना मुशरिकों का काम है, मुसलमान का काम ज़कात देना। इसी तरह नमाज न पढ़ना ये भी मुशरिकों का काम है। कुरान पाक में है अकीमुस्सला वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, और नमाज कायम करो और मुशरिक मत बनो। नमाज न पढ़ना भी मुशरिकों का काम, ज़कात न देना भी मुशरिकों का काम। अब ऐसे भी मुसलमानों के ठेकेदार हैं जिन्होंने ज़िंदगी में ना नमाज पढ़ी, ना रोज़ा रखा, ना ज़कात दी। अल्लाह अकबर। वहुम बिल आखिरतिहुम काफिरून, और ये कौन है मुशरिक, वो जो आखिरत का इनकार करते हैं। इसके मुकाबले में इन्नल्लज़ीन आमनु, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहाती, और जिन्होंने नेक अमल किए, लहुम अजरुन, उनके लिए अजर है गैरु ममनून, जो कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। कुल अइन्नकुम लतकफुरून बिल्लज़ी खलक़ल अर्ज़ फ़ी यौमैन। अभी आयतें उत्बा सुन रहा है, उस पर क्या असर हो रहा था आयतों का? हदीस में है पहले वो बैठ कर सुनने लगा, जब इन आयात का उस पर असर हो रहा होने लग गया तो वो पीछे को यूं हुआ और उसने अपने हाथ पीछे टेक लिए और बड़ी मुश्किल से बैठ पाने लगा और वो घबराने लग गया। क्या आयात हैं, ऐसे झंझोड़। कुल अइन्नकुम, ए मेरे नबी आप फरमा दीजिए, अइन्नकुम, क्या बेशक तुम लतकफुरून, नहीं मानोगे, इनकार करोगे, बिल्लज़ी, उस जात का, उस अल्लाह का, अल्लज़ी खलक़ल अर्ज़ा, जिसने सारी जमीन को बनाया, यौमैन, दो दिनों में। कुरान पाक में जगह जगह कहा गया वाला कद खलकना समावाती वल अर्द वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम, हमने ज़मीन को, आसमान को, इसके बीच की सारी मखलूक को 6 दिनों में बनाया। मगर ये पहला मकाम है जहाँ तफसील बताई कि कैसे कैसे बनाया। फरमा उस अल्लाह का इनकार करते हो जिसने ज़मीन को बनाया यौमैन, दो दिनों में। और हदीस में मौजूद है अगर अल्लाह चाहता तो एक लम्हे में नहीं, लम्हे के लाखवें हिस्से से कम में बना सकता था, लेकिन उसने तदरीज के साथ बनाया ताकि उसके बंदों को सबक मिले कि जो काम करना हो आहिस्ता आहिस्ता काम होता है, करके ही होता है काम। वतजअलून लहू अंदादा, और तुम उस अल्लाह के लिए शरीक बनाते हो, निद बनाते हो, फिर उसके मुकाबले में दूसरों को पुकारते हो। ज़ालिका रब्बुल आलमीन, वो जिसने यहाँ ज़मीन को 2 दिन में बनाया वही रब्बुल आलमीन सारे जानों को पालने वाला है। वजअल फीहा रवासिया, और बनाया उसने फीहा ज़मीन के अंदर रवासिया, बड़े बड़े पहाड़ों को, मिन फौकिहा, उसके ऊपर से। और जगह जगह कहा कि पहाड़ों को हमने क्या किया, कहा ज़मीन के अंदर कीलें ठोक दी, तमीद बिकुम, ताकि ये लेकर के ढिलक ना जाए, क्योंकि ये पानी पर है, ढिलकने हैं इधर उधर, बैलेंस इसका बराबर कर दिया, हर तरफ से इसमें पहाड़ों की कीलें ठोक दी। और क्या किया, वक़द्दरा फीहा अक़वातहा, और मुतायन कर दिया, रख दिया ज़मीन के अंदर अक़वातहा, इसकी रोज़ियों को। रोज़ियों का मतलब क्या है, जितनी मखलूक पैदा करनी है ज़मीन के ऊपर हर एक की खुराक का इंतज़ाम कर दिया। अल्लाहु अकबर, किसको क्या खुराक मिलनी है उसका इंतज़ाम है। बड़े बड़े पेट वाले, हदीस में मौजूद है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज़ किया कि खुदाया तेरी मखलूक की दावत करना चाहता हूँ, मैं दावत तेरे बस में है? कहा हाँ, हर मखलूक के लिए अलग अलग चीज़ रखूँगा, भैंस के लिए घास रखा, बकरी के लिए पत्ते रखे, इंसानों के लिए खुराक रखी वगैरह वगैरह, सांपों के लिए दूध रखा, मछली के लिए क्या रखा। एक ही मछली निकली समुंदर से और वो घास भी और चावल भी और जो जो रखे थे सब के लिए, सब के खाते का एक ही लुकमा बना गई, और फिर देख रही थी ऐसे करके। हजरत सुलेमान ने कहा क्या मतलब, कहा रोज़ के 2 लुकमे खाती हूँ, आज तो एक ही मिला, क्या दावत है ये तेरी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सजदे में गिर गए, है परवरदिगार मेरे बस में तेरी मखलूक की मैं दावत करूं, परवरदिगार का ये काम है, सबके लिए रोजी रखी हुई है, कोई भूखा नहीं मरता है, ये तो सिर्फ लोगों का ख्याल है। अभी एक तहकीक हुई, एक परिंदा है हमारी जबान में उसको कूंज कहते हैं, अब पता नहीं अंग्रेजी में उसका क्या नाम है, वो जो हवा में बहुत लंबा उड़ता है, कई 100 किलोमीटर का सफर करता है और लाइन में उड़ता है और आवाज लगाते रहते हैं। तो इस पर तहकीक हुई कि वो खाते क्या हैं, बाज़ दफ़ा तो वो 7-7 दिन फ़ज़ा में रहते हैं, इतने दिन वो क्या खाते हैं,
तो खुर्दबीन से देखा गया कि फजा के अंदर छोटे छोटे कीड़े हैं, वो चलते हैं, वो जो बोलते हैं तो उन्हीं को खाते और चलते रहते हैं, खाते और चलते रहते हैं। समुंदर की तह में एक मछली है, वो सिर्फ क्या करती है कि पूरे समुंदर की जो डस्ट है उसकी जो सफाई करती है, वो उसके पंखों में फंसती है, वही उसकी खुराक है। अकवा तहा, हर एक मखलूक की उसके मुनासिब रोजी रखी, यहाँ तक कि इंसान जिस इलाके में पैदा किए वहाँ के लिए वहीं की खुराकें रखी, कहीं चावल रखे, कहीं गेहूँ रखे, कहीं मक्की और कहीं बाजरा, और ये सारे काम मिला करके हो गए अरबाती अय्याम, फी अरबाती अय्याम, चार दिन में, यानी दो दिन में ज़मीन बनी और दो दिन में ये सारा काम हुआ, तो कितने हो गए। बाज वो जो टेढ़े दिमाग के लोग हैं कुरान पर एतराज़ करते हैं, वो कहते हैं दो दिन वो हुए और कहा कि चार दिन ये, तो ये तो हो गए छः दिन, और आगे आ रहा है कि आसमान बनाए दो दिन में, तो ये तो हो गए आठ दिन, हर जगह कहता है कुरान छः दिन, इधर खुदा को नऊज़ बिल्ला हिसाब ही नहीं याद रहा, अलियाज़ु बिल्ला। अरे बेवकूफ़, ग्रांड टोटल नहीं जानते हैं, पीछे का साथ में शुमार करते रहते हैं, उर्दू में कुल मीज़ान, पीछे का जोड़ करके अब कितना हुआ, पीछे का जोड़ कर अब कितना हुआ, तो दो दिन वो और दो दिन ये, फी अरबात अय्याम, अब हुए चार दिन, ये अभी चार दिन हुए। सवा अल लिसाइलीन, सवा अन बराबर है लिसाइलीन, सवाल करने वालों के लिए, मतलब जो पूछ रहे थे कि जमीन कैसे बनी, आसमां कैसे बना, उन सबको बराबर जवाब हो गया। ये भी इसका तर्जमा और एक दूसरा तर्जमा, सवा अल लिसाइलीन, बराबर है सबके सब मांगने वालों के लिए। अल्लामा कुर्तुबी ने कहा मांगने वालों का मतलब क्या है, कहा जरूरतमंद, जिसको जिस चीज की जरूरत है उसको वो मिलेगी। चुनाचे शेर को हमेशा गोश्त खाना है, कोई और चीज नहीं खा सकता है, उसके लिए गोश्त का इंतजाम है और रोजाना मिलेगा उसको, कभी ऐसा नहीं कि वो भूखा मर जाए, जिसको जो जो मिलना है वो उसको उसके लिए तैयार है। अल्लाहु अकबर, कहाँ से इंतजाम होगा, कैसे अल्लाह ताला इंतजाम करता है वो जाने। तुम मस्तवा इला समा, फिर तवज्जो फरमाई परवरदिगार ने आसमान की तरफ, वही दुखान, और ये पूरी फजा, ये आसमान एक धुआं था। आज साइंस वाले कहते हैं जी तरक्की कर करके यहाँ पहुँचे कि जब कायनात नहीं थी तो क्या था, कहा एक बेनूर खला था, अंधेरा ही अंधेरा था, तो समझिए कि करीब पहुँच के कुरान ने कहा धुआं था, वही दुखान, और ये सारे आसमान क्या थे, धुएँ थे, फिर इसके कितने बना दिए, सात आसमान, लेकिन इसको कैसा बनाया अल्लाह ने, बीच में जवाब दिया जा रहा है, कोई मिस्त्रियों की तरह मटेरियल इकट्ठा नहीं किया। आप देखते हैं ना कई कई सड़कों के पास से जब पहाड़ को खोद देते हैं तो कैसे उसमें सेट किए होते हैं, ऊपर मिट्टी, नीचे उसके गोल पत्थर, फिर मिट्टी, फिर पत्थर, ये किसने इतने सेट किए हैं, क्या कोई मिस्त्री लगा हुआ था, कहा नहीं नहीं। फकाल अलहा, अल्लाह ने फरमाया आसमान से भी, वलिल अर्व, और जमीन से भी फरमाया ईतिया, आ जाओ, तो अन अवकर, आ जाओ खुशी से या ना खुशी से, मतलब मैं जैसा चाह रहा हूं उस तरह के बन जाओ, चाहे अपनी मर्जी से बनो, नहीं बनोगे तो मैं बनाऊंगा तुम्हें, मेरे ऑर्डर के आगे कोई इनकार कर सकता है। काला ता अतैना ताईन, दोनों ने कहा अतैना, हम आगे, ताईन, तेरी बात को मानते हुए, ए परवरदिगार जैसा तू चाहेगा इसी तरह हम बन जाएंगे। आसमान भी वैसे ही बन गया, जमीन भी वैसे ही बन गई, जरूरत की चीजें सब उसमें वैसे ही रख दी। फकदाहुन्न सबअ समावात, तो आसमानों का फैसला कर दिया, सात आसमान बना दिए। ये कितने में हुआ, फी यौमैनि, दो दिनों में। अब पिछले चार दिन जोड़ो और ये दो दिन कितने हुए, छह दिन हो गए। वअवहा फी कुल्लि समाइन अमरहा, और हर एक आसमान के अंदर उस आसमान के लायक हुक्म दे दिया, मतलब जिस आसमान के अंदर जो काम होने थे उसका आर्डर जारी हो गया, इसमें ये काम होगा, उसी तरह होता रहेगा, एक निज़ाम बन गया। जिस तरह जिसको कहते हैं ना बेवकूफ़ी की ज़बान में कि नेचुरल है, नेचर है जी, बस सूरज चढ़ रहा है, डूब रहा है, या ज़मीन चक्कर खा रही है, भैया धक्का कौन दे रहा है, कहते कोई नहीं, बस चल रहा है, ये सब का निज़ाम चल रहा है, सब कुछ हो रहा है, बारिश बरस रही है, गल्ला उग रहा है, कौन कर रहा है, कहते कोई नहीं कर रहा है, बस ऐसे ही चल रहा है। अरे ऐसे ही चल रहा है, अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है, ये सिर्फ ज़मीन का तुमको नज़र आता है, हर आसमान में इसी तरह का निज़ाम है। वज़ैन समा अद्दुनिया, मसलन ये जो करीब वाला आसमान है, इसके और इसके बीच की फ़जा को खूबसूरत बनाया अल्लाह ने, चमकाया भी मसाबी हा चरागों के ज़रिए से,
इसमें सितारे लगा दिए, वो चमकने लग गए। वह हिफ्ज़ा, और इसकी हिफाजत भी की। अब किससे हिफाजत की? एक तो मैंने वो कहा था कि शयातीन ऊपर जाते हैं तो उनसे आसमान की हिफाजत की गई है, या उसके अलावा और किस किस चीज़ से हिफाजत की है अल्लाह ही जानता है। ये कहिए सारे निज़ाम की हिफाजत की के इसी तरह रहेगा, सूरज और चांद और सितारे जिसको जिस काम पर लगा दिया वो इसी तरह रहेगा। ये किसका फ़ोन बज रहा है यार? वहिफ़ा ذلك تقدير العزيز العليم। अब इस आयत पर गौर करो, ذلك ये तकदीर निज़ाम बनाया हुआ है, العزيز उसका जो غالب है, العليم जो जानने वाला है। अल्लाह अकबर, मतलब जितने भी कायनात में निज़ाम हैं फेल क्यों होते हैं? दो वजह से। क्यों फेल होते हैं? एक इसलिए फेल होते हैं कि आपके ऊपर दूसरे का निज़ाम गालिब आ गया है। आपने वेबसाइट बनाई, दूसरे ने उसको हाईजैक कर लिया। कहें जी दुनिया के हैंगर हैं, वो यूं कर लेते हैं जी, यूं कर लेते हैं। और मैं अज़ीज़ गालिब है, उसके निज़ाम को कोई हाईजैक नहीं कर सकता है। उसने सूरज को, चांद को, सितारों को इस निज़ाम पर चलाया, कोई कहे नहीं थोड़ी देर के लिए मैं ऐसा कर लूँ, उसके मुकाबले में किसी की हिम्मत। और निज़ाम क्यों फेल होता है? जहालत की वजह से। आदमी को इल्म नहीं होता है कि आगे चलकर ये होने वाला है। अब दवाई बनाई थी पिछले साल काम आने वाले कोरोने के लिए, वो क्या पता था, कहते उसकी नस्ल ही बदल गई, दूसरी किस्म का कोरोना आ गया है, मुसीबत, अब इसके लिए दूसरी बनाओ। इसके लिए जब तक बनेगी तब तक कोई और आ जाएगा, करेंगे क्या? ये तो इंसान की बेबसी है। लेकिन अल्लाह अलीम जानने वाला है, उसका निज़ाम बन गया तो बन गया, अब उसमें कोई रखना डाल सकता है? किसी की हिम्मत? कैसा अंदाज है। ذلك تقدير العزيز العليم, ये निज़ाम बनाया हुआ है अल-अज़ीज़ गालिब का, अल-अलीम जानने वाले का। तो ज़मीन आसमान और चांद और सूरज और पूरी कायनात तो अल्लाह के हुक्म को मान रही है, और ये एक इंसान क्या पिद्दी का शोरबा, क्या है इंसान, इसकी हैसियत क्या है? ये खुदा की ताकत को नहीं तस्लीम करता है। फ़इन आरदू, बस अगर तुम मुंह मोड़ोगे, जैसा कि कहा था कि हमने कुरान भेजा और अक्सर ने मुंह मोड़ा, वही शोर मत करो। फ़इन आरदू, बस अगर तुम वो मुंह मोड़ेंगे मक्का के मुशरिक या दुनिया भर के काफिर, फ़कुल, तो मेरे हबीब कह दीजिए, अनज़रतुकुम, मैं आगाह कर चुका हूँ तुमको, साइक़तन, एक ऐसी बिजली के गिरने से। साइक़तन के माना असल में बिजली नहीं, एक बिजली ऊपर चमकती है ना, एक वो ऊपर गरजती है, एक वो बिजली है जो नीचे ज़मीन पर पड़ती है, जब नीचे गिरती है उसको हम क्या कहते हैं? हम जम्मू वाले कहते हैं उसको चड़क, ऐ कोशर बैठ जो ना त्रट, वो जो नीचे गिरती है। फिर मैं तुमको डराता हूँ एक ऐसी कड़क से, एक ऐसी चड़क से, एक ऐसी तट से, क्या होगा, जो पिछली कौमों पर आ चुकी है। और अरब जानते थे कि पहली कौमों पर ऐसी चड़क पड़ी, ऐसी गर्ज, ऐसी बिजली का कड़का पड़ा, क्या हुआ, सब की सब, सारी की सारी कौम एक लम्हे में खाक का ढेर हो गई। फ़इनारदू, बस अगर तुम वो मुंह मोड़ेंगे, अगर तुम मुंह मोड़ोगे, वैसे आरादू, अगर वो मुंह मोड़ेंगे, फिर हाजिर कसीगा, फ़कुल अनज़रतुकुम, तो आप कह दीजिए, ऐ मुशरिको, ऐ काफिरो, मैं तुमको आगाह कर चुका हूँ, साइक़तन, एक कड़क से, मिसल साइक़त आद व समूद, उस जैसी कड़क जो कौम आद और समूद पर आई थी। यह है 13 नंबर आयत। यहां आप पहुंचे जब आप यह आयत पढ़ रहे थे, उत्पा उठ करके बैठ गया घुटनों के बल, उसने आपके मुबारक चेहरे के सामने हाथ रखे, वास्ता देने लगा, आगे ना पढ़िए, आगे ना पढ़िए, बेड़ा गर्क हो जाएगा, अभी अभी चड़क गिरेगी, अभी सब के सब मर जाएंगे, आपको खानदान का वास्ता, आप इसी खानदान के हैं, इस तरह अजाब ना उतारिएगा हमारे ऊपर। और इसके बाद आपने कितना पढ़ा, तफसील नहीं मिलती है। आपने फरमाया, तूने जो कहना था वो कह दिया, मैंने जो सुनाना था वो सुना दिया, जाओ अपनी कौम को जवाब दो। वापस पलटा, कुछ रिवायतों में है कि घर में जाके छुप गया, आता ही नहीं वापस। अबू जहल ने उसको ताना भेजा, पैगाम भेजा कि क्या तुझे भी कोई टुकड़ा मिल गया खाने के लिए, क्या तू भी मतलब बिक गया है उनकी रोटियों पर, हालांकि वहाँ देने के लिए क्या है फकीर के पास। आज भी कहते हैं जी इन्होंने सौदेबाजी की होगी, भाई ये लुटी हुई कौम है 150 साल से, इसके पास देने के लिए है क्या है, ये किसको देगी,
इस दौर में जितना तेजी से इस्लाम फैल रहा है उसके पीछे यही अल्लाह का राज हो सकता है कि लुटी पिटी इस उम्मत के दौर में दीन फैलेगा। कोई ये नहीं कह सकता है कि इन्होंने पैसे या ताकत से फैलाया, ये दीन अपनी ताकत से फैला, अपनी ताकत से, अल्लाह की ताकत से ये फैला। तो कुछ ने तो ये कहा, लेकिन अक्सर ने कहा कि नहीं, यहां से वापस गया उस मजमे में, वो जो काबा के पास मजमा बैठा हुआ था तो लड़खड़ाता हुआ जा रहा था, तो अबू जहल ने कहा कि ये वो चेहरा नजर नहीं आता है जो यहां से गया था, लगता है इस पर जादू का असर हो गया। वो बैठा, पानी शानी मंगाया उसने, पानी वानी पिया, थोड़ा सांस लिया, लोगों ने कहा क्या हुआ, उसने कहा मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, उसने कहा, सब ने कहा तुम जहां दीदा हो, जहीन हो, लायक हो, जो बात कहते हो वो दो टोक बात होती है, अक्लमंद हो। उसने कहा कि मेरे बारे में तुमको कोई शक तो नहीं है कि मैं किसी के साथ मिल गया हूं, सब ने कहा कोई शक भी नहीं। उसने कहा सुनो, मैं बड़े बड़े शायरों के पास बैठा हूं, मैं खुद शायर हूं, मैं कहानियों के पास बैठा हूं, मैं खुद भी कहानत जानता हूं, लेकिन वल्लाह वो एक ऐसा कलाम पेश करते हैं, व इन लहालावा व इन अलैहा लतलावा, उस कलाम के अंदर अजीब किस्म की मिठास है, उसके अंदर अजीब किस्म की रोशनी है, वो सीने को चीर करके दिल के अंदर घुस जाता है कलाम। मैं नहीं समझता हूं कि ये शायरी, मैं नहीं कहता हूं कि ये जादूगरी है, ये कहानत है, ये कुछ नहीं हो सकता है, ये ऊपर ही का कोई कलाम है। मेरी राय ये है कि तुम इनको अपने हाल पर छोड़ दो, या तो हम सब के सब इनको मान जाएं, ईमान कबूल करें, अगर नहीं तो इनके हाल पर छोड़ दो। अगर इनका दीन गालिब आ गया तो हम, हमारे भाई हैं, हम भी इनके साथ हो जाएंगे, हमें भी इज्जत मिलेगी, और अगर इनका दीन गालिब नहीं आया, और मुझे लगता नहीं कि नहीं गालिब आएगा, इनका दीन गालिब आएगा, तो फिर बाहर के लोग खुद इनका काम कर देंगे, हम इनके कत्ल की जिम्मेदारी अपने जिम्मे क्यों लें। अबू जहल बड़बड़ाने लगा, उसने कहा नहीं नहीं, तेरे ऊपर जादू का असर हो गया, तेरे ऊपर जादू का असर हो गया, मैं फिर देखूंगा इस बारे में, दोबारा मीटिंग बैठेगी, नहीं नहीं नहीं, ऐसे करके उसने बड़ी चालाकी से किसी तरह मजलिस बर्खास्त की कि उसकी बातों का किसी पर असर ना हो जाए। और कुछ ने तो कहा कि नहीं नहीं, लगता है तेरा दिमाग भी खराब हो गया, तुझे तेरे ऊपर भी जादू हो गया। उसने अपने आप को बचाने के लिए कहा नहीं, मैंने तो अपनी बात रखी है, बाकी तो फैसला पंचों का होगा, पंच खुद बताएंगे क्या फैसला होगा। ये वो आयत है जो आपने पढ़ी, फैन आज, बस अगर वो मुंह मोड़े, आप कह दीजिए मैं तुमको डराता हूं उस कड़क से जो कौम आद और समूद पर आई थी। कब आई थी? इद जाअतहुमुर रुसुल, याद करो जब उनके पास रसूल आए थे, कौम आद और समूद के पास, मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम, उनके आगे से भी उनके पीछे से भी। ये भी मतलब हो सकता है कि रसूलों ने उनको हर तरफ से आकर के समझाया, ये भी मतलब हो सकता है कि पिछले नबियों की तालीमात अभी मौजूद थी और नए नबी आए, उन्होंने आकर के उनको समझाया, एक ही बात समझाई, अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी की पूजा न करो, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करो। कालू लव शाअ रब्बुना, उन्होंने वही एतराज किया, उन्होंने कहा तू बशर है, हर नबी को कहा तू कैसे रसूल हो सकता है, फिर कौन होना चाहिए, कहा कोई नूरी होना चाहिए। लव शाअ रब्बुना, अगर हमारा रब चाहता, ला अनजला, जरूर उतार देता, मलाइकतन, फरिश्तों को, फइन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफिरून, तो हम तो बेशक काफिरून, इनकार करने वाले हैं, बिमा उरसिलतुम, वो सारा कलाम, उस सारी बातों को जिनको देकर तुमको भेजा गया है। फिर क्या हुआ? फअम्मा आदुन, तो रही बात कौम आद की, फस्तकबरू, वो अकड़ गए थे, ये अकड़ उनकी तबाही का जरिया था। फिल अर्दी, जमीन में, बगैर हक, ना हक, यूं ही कोई हक नहीं था उनको अकड़ने का, अकड़ गए। और कितने अकड़े? जब हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उनको आकर समझाया, खुदा के कहर से डरो, कहने लगे वकालू मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, और उन्होंने कहा मन अशद्दु, ज्यादा सख्त कौन है, ज्यादा ताकतवर कौन है, मिन्ना, हमारे मुकाबले में, कुव्वतन, ताकत के एतवार से, क्या हमसे बड़ा भी कोई ताकतवर है यार, हम तो दरख्तों को यूं पकड़ लेते हैं, हम तो हाथियों की गर्दन मरोड़ देते हैं, हमसे बड़ा कोई ताकतवर है? ओफो, अल्लाह ने फरमाया अवलम यरौ अन्नल्लाहा अल्लज़ी खलक़हुम, क्या अंदाज, अवलम यरौ, और क्या उन्होंने सोचा नहीं, गौर नहीं किया कि वो अल्लाह, अल्लज़ी खलक़हुम, जिसने उनको पैदा किया और उनको ये ताकत अता की, हुआ अशद्दु मिन्हुम कुव्वा, वो इनसे ज्यादा ताकतवर है, जो इनको खुद पैदा कर रहा है, ताकत दे रहा है, क्या वो इनसे ज्यादा ताकत नहीं रखता? वकानु भी आयातीना यजहदून, और वो हमारी आयतों का इनकार ही करते रहे। ये तो कौम आद का काम हुआ।
फिर क्या हुआ, फअरसलना अलैहिम रीहा, तो भेजा हमने उनके ऊपर हवा को, सरसरा, जो तेज चल रही थी, सरसर, कहते हैं सरसर किस हवा को कहते हैं जो बहुत ठंडी भी हो और बहुत तेज भी चले और कान के पास से गुजरे और आवाज आए सर सर सर, तेज चल रही थी। कब? फी अय्यामिन नहिसातिन, मनहूस दिनों में। तो क्या मनहूस दिन भी हैं? ये इंशाअल्लाह अब ख़त्म हो गया वक्त, कल कोशिश करूंगा इस मज़मून को मैं अर्ज़ करने की। मनहूस दिन हो सकते हैं क्या? किसी चीज़ में नहूसत हो सकती है, कोई चीज़ नहस हो सकती है जी, इसका पैर भारी पड़ गया और ये आगे से बिल्ली गुजर गई और ये सुबह को औरत नज़र आ गई और ये ऐसा हो गया, अब तो पूरा दिन मनहूस होगा, और सवेरे सवेरे ऐसा गाहक आया उधार मांग रहा था, अब तो सारा दिन मनहूस गुजरेगा। इतना मोटा सा यहाँ समझ लें कि उनके ऊपर अजाब कितने दिन आया था, सबा लयालिम व समानियत अय्यामिन, सात रात और आठ दिन। तो कोई रात और कोई दिन बचे थे जिनमें अजाब ना आया हो? अगर उनके दिन मनहूस थे तो सारे दिन मनहूस हो गए ना, बुध भी मनहूस, जुमे भी मनहूस, जुमेरात भी मनहूस। अरे भाई, जिन दिनों में अजाब आता है और जिस पर अजाब आता है उसके लिए वो मनहूस होते हैं, और उन्हीं दिनों में दूसरा अजाब से बचता है उसके लिए वो बाबरकत दिन होता है। फिरौन का बेड़ा गर्क हुआ, उसके लिए वो मनहूस दिन था, उसी दिन मूसा अलैहिस्सलाम पार हुए, उनके लिए वो मुबारक दिन था। नहिसातिन, मनहूस दिनों में उन पर हवा भेजी, किस लिए? लिनुज़ीक़हुम, चाहे हम उनको चखाएं, थोड़ा चखने के लिए अजाब भेजा, अजाब अल खिज़्ये, रुसवाई का अजाब चखाएं, फिल हयात दुनिया, दुनियावी जिंदगी में, लेकिन यह असल अजाब नहीं, वला अजाबुल आखिरति अख़्ज़ा, और ज्यादा जलील करने वाला अजाब तो आखरत वाला है। वहुम ला युनसरून, और उनकी कोई मदद नहीं की जाएगी, न दुनिया में कोई मदद कर सका न आखरत में उनकी कोई मदद करेगा। व अम्मा समूद, और रही बात कौम समूद की, फहदैनाहुम, तो हमने उनको हिदायत दे दी थी, यानी उनको ऐसे इंतजाम हुए थे कि वो राह रास्त पर चल पड़ते, लेकिन क्या हुआ? फस्तहब्बुल अमा, उन्होंने पसंद किया अमा, अंधे रहने को, अलल हुदा, हिदायत के मुकाबले में। कहने लगे नहीं नहीं, हम तो जैसे अंधे पहले भटक रहे थे वैसे ही भटकेंगे। फिर जब नहीं माना हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात को, फअखज़तहुम साइक़तुल अज़ाबिल हून, ओहो आखिर से तर्जमा कीजिए, जलील करने वाले अजाब की कड़क ने उनको पकड़ लिया। इन पर कैसा अजाब आया? सिर्फ एक कड़क, बिजली की एक जैसे गर्ज होती है, ऐसी फजा में गर्ज हुई, और फजा में गर्ज और जमीन में जलजला आया। एक सेकंड के बाद सब के सब जमीन पर मरे पड़े थे, कोई एक भी जिंदा नहीं था। जमीन पर वो ही नहीं मरे हुए थे, उनके खंडरात भी ऐसे हो गए थे, अल्लम यगनव फीहा, गोया कि उसमें कभी कोई बसा ही नहीं था। अल्लाह अकबर, कैसे अजाब आता है अल्लाह का। फाखज़तहुम, तो पकड़ा उनको, साइक़तुल अज़ाबिल हून, साइक़तु कड़क ने, अल अज़ाबिल हून, जलील करने वाले अजाब की, क्यों उसने पकड़ा? बिमा कानु यक्सिबून, उन कामों की वजह से जो वो कमाया करते थे। वनज्जैनल्लज़ीन आमनू वकानु यत्तकून, और हमने नजात दी उन लोगों को जो ईमान लाए, वकानु यत्तकून, और जो परहेजगारी इख्तियार करते थे। लेकिन ये असल फैसला नहीं, असल मसला कहीं और होगा, ये दुनिया का एक झटका। हुजूर के मुकाबले में जो आए इनको सजा क्यों नहीं मिल रही है? अल्लाह ने फरमाया इनको सजा मिलेगी तो मर जाएंगे ना, इनको सजा वहां दूंगा, ला यमूतु फीहा वला यहया, जहां ना मौत आएगी ना जिंदगी नसीब होगी। हाय हाय, वो अजाब कहाँ होगा? उसका थोड़ा सा मंजर बस ये पढ़ लेते हैं, छुट्टी करते हैं। वयौम युहशर, तर्जमा पढ़ लेते हैं, दोबारा दोहरा लेंगे कल। वयौम युहशर अदाउल्लाह, और याद करो जब जमा किया जाएगा अल्लाह के दुश्मनों को, इलन नारी, जहन्नम के पास। फहुम युज़ऊना, फिर उनको बांटा जाएगा, चोर, बदमाश, डकैत, हर एक को अलग अलग करो। हत्ता इदा मा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो आ जाएंगे हा जहन्नम के करीब, शहीद अलैहिम, गवाही देंगे अलैहिम उन पर, उनके खिलाफ, समूहुम उनके कान भी, व अबसारुहुम और उनकी आँखें भी, नहीं आगे बढ़ो, व जुलूदुहुम और उनकी चमड़ियाँ भी उनके खिलाफ गवाही देंगी, बिमा कानू यामलून, जो कुछ वो करते थे।
और बंदे परेशान होंगे। वकालू लिजुलूदिहिम, और वह अपनी खालों से कहेंगे, लिमा शहीदतुम अलैना, तुमने क्यों हमारे खिलाफ गवाही दी, तुम कैसे बोलने लग गए। कहा, हम बोले नहीं, हमको बुलवाया गया। आज दुनिया में ये जबान का लोथड़ा इसके ऊपर का हिस्सा बोलता है, उस दिन बाल बोलेगी, बाल का एक एक खाल बोलेगी, खाल का एक एक बाल बोलेगा। कालू, वो जवाब देंगे, अंतकना, हमको बुलवाया है, बोलने पर मजबूर किया। अल्लाह, उस अल्लाह ने, अल्लज़ी अंतक कुल्ल शै, जिसने हर चीज़ को बोलना सिखाया। वहुवा खलक़कुम, और उसने तुमको पैदा किया। वला मर्रा, पहली मर्तबा। व इलैही तुरजाउन, और उसी की तरफ तुमको लुटाया जाएगा। और क्या ज़बरदस्त बात है, वमा कुंतुम तस्ततिरूना अन यशहद अलैकुम, और तुम छुप नहीं सकते थे इस बात से कि गवाही दें तुम्हारे खिलाफ। समउकुम, तुम्हारे कान, मतलब जिस आदमी ने गुनाह किया वो अपने कान को छुपा दे कि इसको ना पता चल जाए, ये मुमकिन नहीं। आदमी अपनी आँख को बंद कर ले कि कहीं ये कल गवाह ना बने, ये मुमकिन नहीं। चलो आँख को बंद करेगा, कान को बंद करेगा, चमड़ी को क्या करेगा, हाथों को क्या करेगा, पाँव को क्या करेगा। तुम नहीं ताकत रखते थे कि तुम छुपा सकते अपने आप को, छुप जाते तुम इस बात से कि तुम्हारे खिलाफ गवाही दें तुम्हारे कान और तुम्हारी आंखें और तुम्हारी चमड़ियाँ। हाय हाय, लेकिन तुमने गुमान किया था कि अल्लाह ताला कोई पता नहीं चलता है। चमड़ी के बारे में तुम नहीं सोच सकते थे कि इससे छुपें, मगर तुम्हारा ख्याल क्या था कि हम किससे छुप गए हैं, अल्लाह से छुप गए, अल्लाह को पता ही नहीं चला। हाय हाय, ज़ालिकुम वलाकिन ज़नन्तुम, लेकिन तुमने गुमान किया कि अल्लाह ताला, ला यालमु, नहीं जानता है, कसीरन, बहुत सारी बातें, मिम्मा तामलून, उनमें से जो तुम करते थे। वज़ालिकुम ज़न्नुकुम, और यही वो तुम्हारी बदगुमानी थी। हाय हाय, अल्लज़ी ज़नन्तुम बिरब्बिकुम, जो तुमने अपने रब के बारे में बदगुमानी की थी। क्या कि अल्लाह को पता ही नहीं चलेगा, हम काम करते रहेंगे, खुदा को कहाँ मालूम होगा। इसी बात ने अरदाकुम, अर्दा के लफ्ज़ी माना तुमको खड्डे में डाल लिया, लेकिन जम्मू की ज़बान में तर्जमा कीजिए, तुम्हारा बेड़ा गर्क कर दिया। हाय हाय, फ़असबहतुम मिनल ख़ासिरीन, अब तुम पड़ गए नुकसान में, अपने आप को तुमने खुद नुकसान में डाला। फ़इन यस्बिरु, अब तुम यहाँ सब्र करो तब भी तुम्हारे लिए, फ़न्नारु मस्वाकुम मस्वल्लकुम, तब भी जहन्नम तुम्हारा ठिकाना है। वहीं यस्तातिबु, और अगर तुम माफ़ी तलब करोगे, फ़मा हुम मिनल मुअतिबीन, अगर वो माफ़ी तलब करेंगे तो नहीं है उनके लिए माफ़ी मिलने वाली। अब यहीं पड़ो रहो, चाहे सब्र करो चाहे बेसब्री करो। अल्लाह अकबर, आखिरी बात क्या हुई कि आदमी के गुनहगार बनने की, नाफरमान होने की इब्तिदा यहाँ से है कि उसका ये ख्याल ही नहीं रहता कि अल्लाह मुझे देख रहा है। जब उसको ये यकीन हो कि अल्लाह मुझे देख रहा है, फिर कैसे गुनाह करेगा। अल्लाह मुझे भी और आपको भी ये यकीन अता फरमाए। सदक अल्लाहु मौलाना अल अज़ीम।